साहब, देखिए दोस्तों, ये सुपर मेटेओर 650 कल इसकी डिलीवरी ली है। अभी 24 घंटे नहीं हुए और फ्रेंड इसको हमारे घर पर ले आया है। चलिए इस बाइक के एग्जॉस्ट उतारते हैं। देखिए ये जो उतार रहा है ना, ये कोई मैकेनिक नहीं है, ये इसके सुपर मेटेओर का मालिक है। ये खुद ही अभी 24 घंटे नहीं हुए, मैं आपको बिल दिखा सकता हूँ। 24 घंटे नहीं हुए थे, इसने एग्जॉस्ट दोनों उतार दिए। पहले एक उतारेंगे, फिर उसका साउंड टेस्ट करवाएंगे, बाद में दोनों एग्जॉस्ट उतार के राइड पे चलेंगे। मैंने फुल वीडियो शूट करी है, आधी वीडियो नेक्स्ट वीडियो में दिखाऊंगा वरना बहुत लंबी हो जाएगी। चलिए रिमूव करते हैं और सुनाते हैं आपको एग्जॉस्ट के साउंड सुपर मेटेओर 650 के। देखिए ये पड़ा है एग्जॉस्ट इसका। अब ये 1 सिलेंडर सुपर मेटेओर। सिंगल सिलेंडर स्टार्ट करके देख लेते हैं। दोस्तों ईयरफोन्स लगा लीजिएगा फॉर बेस्ट साउंड क्वालिटी। चलिए शुरू करते हैं। ओ है तो रहने दे। ओ भाई साहब, भाई साहब क्या लाउड एग्जॉस्ट था। अभी तो एक साइलेंसर उतरा है, अब दोनों उतरेंगे तो कहर मचाएगा। एक खुल चुका है, ये बड़ा है भाई, बहुत गर्म था ये। अभी ये पटाखे ही छोड़ रहा था यहाँ से। अब एक खुल चुका है, दूसरे की तैयारी है। एक दिन पहले आया है और इसका अंजर पंजर खुल रहा है। हाँ 24 आवर्स होंगे अभी शाम को 7 बजे। Oh! Now 650 is without silencer. Nice. Nice falling. लिए बाइक को बाहर लेके चलते हैं, बाहर इसका एग्जॉस्ट सुनाते हैं आपको। नहीं क्या बात है दोस्तों, क्या साउंड था। सब्सक्राइब जरूर करेगा दोस्तों।